Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Rama, Rama Ram, Hare Hare. Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Rama, Rama Ram, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Rama, Rama Ram, Hare Hare, Krishna, Hare Hare, Hare Hare Ram, Rama Rama, Om Ajnana Timirandhasya Jnananjana Shalakaya, Chakshurunmilitam Yena Tasmai Sri Gurave Namaha. Sri Chaitanya Manobhishtam Sapidanena Bhutale Swayam Rupa Kada Mayam Dadati Swapadantikam. He Krishna Karuna Sindho Dina Bandho Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanusute Devi Pranamami Hari Priye Vancha Kalpataru Vesha Kripa Sindhubhya Evacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Namo Mahavadanyaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namne Gauradvishe Namaha Aradhyo Bhagavan Brajesha Tanaya Tadhama Vrindavanam Ramya Kajudupasana Brajavadubargenaya Kalpita Srimad Bhagavatam Pramanam Amalam Prema Pumartho Mahan Sri Chaitanya Mahaprabhor Matamidam Tatradaro Naparaha Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prashthaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swaminiti Namine Namaste Sarasvate Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Pashatya Desha
हरिने श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासदी गौर भक्त वृंद हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे ओम नमो भगवते वासुदेवाय ओम नमो भगवते वासुदेवाय ओम नमो भगवते वासुदेवाय वासुदेवाय जय ओम विष्णुपाद परमहंस परिव्राजकाचार्य अष्टौतरशत श्री श्रीमद् हिज डिवाइन ग्रेस श्री भक्तिवेदांत स्वामी श्री प्रभुपाद की जय अनंत कोटि वैष्णवंद की जय रामाचार्य श्री हरदास ठाकुर की जय प्रेम से कहो श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासदि गौर भक्तवृंद की जय श्री राधा कृष्ण गोप गोपिनाशाम कुन राधा कुन गिरी गोवर्धन की जय वृंदावन धाम की जय मथुरा धाम की जय द्वारका धाम की जय गंगा मई जमनमय की जय भक्ति देवी तुलसी महारानी की जय समवेद भक्तवृंद की जय हरिनाम संकीर्तन की जय श्री कृष्ण चैतन्य महाप्रभु की जय श्री गौनिथाय की जय श्री कृष्ण बलराम की जय राधा मदन मोहन की जय जगन्नाथ बलदेव सुभद्रा की जय प्रहलाद नरसिंह देव की जय शिल प्रभुपाद की जय ग्रंथराज श्रीमद् भागवतम की जय इसका अनुजैन भक्त वृंद की जय निधाय गौर प्रेमानंदे ऑल ग्लोरी टू द असेंबल डिवोटीज ऑल ग्लोरी टू द असेंबल डिवोटीज समस्त उपस्थित भक्त वृंद की जय हरे कृष्णा। हमारे बहुत खुशी की बात है हमारे विश्व उपस्थित पूर्वत का परम प्रिय शिष्य और इस्कॉन का फंड राइजिंग केवल नहीं फ्रेंड राइजिंग लीडर है मिनिस्टर है हिज ग्रेस देवकीनंदन प्रभु हरि बोल हरि बोल हरि बोल। और हमारे बीच में है हमारे NIDC चेयरमैन जो बहुत कृपा करके एक बार मीटिंग उज्जैन में करने का सम्मति दिया है उन्होंने भी आया है हम हार्दिक स्वागत करते हैं उनको भी हिज होलनेस भक्ति प्रचार परिव्राजक स्वामी महाराज हरि बोल हरि बोल हरि बोल। बहुत शॉर्ट टाइम के लिए आया है लेकिन फिर भी उन्होंने हमको संग देने के लिए इसीलिए बहुत बहुत धन्यवाद हरे कृष्ण। और पृथ्वी बुबु तो हमको संग दे रहे हैं 30 तारीख तक हम संग मिलते रहेंगे हरे कृष्ण। और शाम को कीर्तन मेला है वो तो सुबह अनाउंस कर दिया और 5 से 7 बजे हरि कथा का फीस्ट होगा हरे कृष्ण। क्या 5 to 7 श्रवण उत्सव नंबर टोल्यू तो सभी कथा करेंगे उस समय यू ऑल बी विल बी द स्पीकर्स Prithu Prabhu and Devakinandan Prabhu and Maharaj and Shravanotsav. Okay. So, uske pehle ab Nasta Vrayeshu Bhadreshu Nityam Bhagavata Sevaya Bhagavati Uttama Sloke Bhaktira Bhavati Naishthiki. तो ग्रंथराज श्रीमद् भागवतम की नवम स्कंद अध्याय संख्या 20 क्लास विल बी इन हिंदी दिस इज अ
Hindustan, yeah, Hindi belt. So, yeah, ke classes adhiktar Hindi mein hote hain. So, those who need translation, there's some provision here. Yeah, so Mataji's could translate for you, Mataji. Koi translate kar sakte ho? Hindi se angrezi? Yeah, hai koi? Dekho. Okay. Shlok hai? The hair one. Iska inauguration ho raha hai, Udghatan. Pitaryu parate sopi. Chakravarti Mahayashaha Mahima Giyate Tasya Hariram Shabhuvo Bhuvi Pitaryuru Parate Sopi Chakravarti Mahayashaha Mahima Giyate Tasya Hariram Shabhuvo Bhuvi. Chakravarti Mahayashaha Or koi, otherwise Matai. Tasya Pitari Apne pita ke Uparate Divangat ho jane par Saha Vah Rajputra Api Bhi Chakravarti Samrat
महायशः अत्यंत विख्यात महिमा यश गीयते गाया जाता है तस्य उसका हरे भगवान का अंश भुवः अंश रूप भुवि पृथ्वी पर। अनुवाद और तात्पर्य श्रील प्रभुपाद द्वारा। श्रील प्रभुपाद के सुखदेव गोस्वामी ने कहा, जब महाराज दुष्यंत इस पृथ्वी से चले गए तो उनका पुत्र सातों द्वीपों का स्वामी चक्रवर्ती राजा बना। वह इस संसार में भगवान का अंशावतार बतलाया जाता है। तात्पर्य भगवद गीता में 10:41 में कहा गया है, यद यद विभूतिमत् सत्वम् श्रीमद्वर्जितम् एव वा तत्तदेव गच्छ त्वं मम तेजोंश संभवम्। जो कोई अद्वितीय शक्तिशाली होता है उसे भगवान के ऐश्वर्य का अंश रूप मानना चाहिए। अतएव जब भगवान दुष्यंत का पुत्र सारे विश्व का सम्राट बन गया तो वह इसी तरह विख्यात हुआ। एंड ऑफ द परपोर्ट। तात्पर्य समाप्त। हरी हरी। तो इस नवम स्कंध में सूर्य वंश और कौन सा वंश, चंद्र वंश की वंशावली का वर्णन हम सुन रहे हैं, पढ़ रहे हैं। इस अध्याय का नाम यह पूर्व वंश, और इसी पूर्व वंश के अंतर्गत दुष्यंत महाराज का प्रसंग पढ़ा जा रहा है, सुनाया जा रहा है। और स्वयं सुखदेव गोस्वामी सुना रहे हैं। या मैं सोच रहा था ना कि राधा मदन मोहन के सुखदेव गोस्वामी वैसे भी है, त्रिकालज्ञ है, सर्वज्ञ है, सुरिदम सर्वदेही नाम, जैसे भगवान भी सुरित है और सभी के हृदय में विराजमान है, तो सुखदेव गोस्वामी भी सभी के हृदय के भावों को भी जानने वाले हैं। ऐसा भी वर्णन गौरव गाथा उनकी गाई है। तो भाई कितना सारा उनको ज्ञान है। वे कुछ पढ़ नहीं रहे हैं, 7 दिनों से बल कथा करते जा रहे हैं, करते जा रहे, सुना रहे हैं, सुना रहे हैं। कोर्स श्रीमद् भागवत के 10 टॉपिक्स है, सर्ग उपसर्ग इत्यादि इत्यादि, मनवंतर कथा और फिर आश्रय निरोध की ओर अभी आगे बढ़ेंगे। और स्पेशली इस नवम स्कंद में पूरी वंशावली का वर्णन सुना रहे हैं। और जैसे इस यहाँ ही पढ़ रहे हैं,
महाराज दुष्यंत इस पृथ्वी के पृथ्वी से चले जाने गए तो उनका पुत्र सातों द्वीपों का स्वामी चक्रवर्ती राजा बना। तो सात द्वीप भी है और नौ वर्ष भी है, उसमें भारत खंडे भारत वर्ष एक वर्ष है, बहुत बहुत कुछ है आउट देयर। इसको खगोल कहते हैं और भूगोल भी कहते हैं, भूगोल पृथ्वी गोल है। ये बहुत पहले का बता लिखा हुआ है, अभी अभी वैसे साल 100-200 साल पहले इस जगत के कई सारे लोग इंक्लूडिंग वैज्ञानिक वर्ग सोचते थे कि अर्थ इज फ्लैट। जैसे लकड़ी होती है ना, प्लैंक होती है, और हम चलते जाएंगे तो एंड पर पहुंच जाएंगे, तो वहां से हम गिर सकते हैं। इतना सारा अज्ञान और भ्रम से भरा था और है भी ये संसार, किंतु पृथ्वी गोल है, भूगोल है। ये कब से इसका ज्ञान है? जब इसको गोलाकार बना दिया भगवान ने, जब सृष्टि की तो गोल थी तो उसका उल्लेख हुआ, और भूगोल इसका जियोग्राफी भी कहते हैं। और केवल भू ही गोल नहीं है, इस पृथ्वी जैसे कई सारे ग्रह नक्षत्र स्टार्स एंड प्लैनेट्स, आकाश गंगा, जैसे गंगा में कई सारे जल के बिंदु होते हैं, कोई गिन सकता है? वैसे आकाश में आकाश गंगा, एक एक बूंद वह एक एक प्लैनेट है। हाँ? और फिर 14 भुवन है, दिस दैट, और फिर वो ब्रह्मांड हुआ, वो अंडे के आकार का है इसलिए ब्रह्मांड उसे कहा। और केवल एक ही ब्रह्मांड नहीं है, कितने ब्रह्मांड है भगवान को कहते, अनंत कोटि ब्रह्मांड नायक। भगवान कैसे हैं? अनंत कोटि ब्रह्मांड नायक, और इसे भगवान की जो प्राकृतिक शक्ति है, बहिरंगा शक्ति का प्रदर्शन इस अनंत कोटि ब्रह्मांड में हुआ है। वैसे ये अनंत कोटि ब्रह्मांड है इस दुनिया वालों को या वैज्ञानिकों को तो भूल जाओ, उनको तो दे हैव नो क्लू कि वैसे एक ब्रह्मांड का ही वो अंत पा नहीं देख नहीं पा रहे हैं, क्योंकि दुर्दैव से ये सारा ज्ञान अपने इंद्रियों के माध्यम से प्राप्त करना चाहते हैं। ज्ञाने इंद्रिया है, लेकिन ज्ञाने इंद्रिया तो सीमित है, उनका उसका लिमिट है, उसमें डिफेक्ट्स है, इसीलिए इसकी इनकी मदद से प्राप्त किया हुआ ज्ञान भी इनकम्प्लीट एंड डिफेक्टिव रहता है, रहता रहेगा सदा के लिए। हरी हरी। या तो मैं कह रहा था कि
इवन हमारे ब्रह्मा को पता नहीं था, हमारे ब्रह्मा को. जब हम कह रहे हमारे ब्रह्मा, तो इसका ये भी संकेत मिलता है कि और भी ब्रह्मा होने चाहिए. हमारा ब्रह्मा, फिर तुम्हारा ब्रह्मा, उनका ब्रह्मा, उनके ब्रह्मा. तो हमारा ब्रह्मा कहने से ही यू गेट अ क्लू कि और भी ब्रह्मा होने चाहिए. लेकिन हमारे ब्रह्मा जब भगवान से मिलने आए थे द्वारका में, जब कृष्ण की प्रकट लीला संपन्न हो रही थी, तो वैसे तब पता चला उनको कि और भी ब्रह्मांड है और भी ब्रह्मा है. वो आपने पूछा था, ये चौकीदारों से पूछवाया आपने, वो ब्रह्मा आपको मिलने आए हैं तो कौन से ब्रह्मा मिलने आए हैं? इस प्रश्न से ही ब्रह्मा को क्या पूछ रहे, कौन से ब्रह्मा आ गए, मतलब और भी कोई ब्रह्मा है क्या? तो सोच रहा था आई एम द ओनली ब्रह्मा, मैं तो अकेला ही ब्रह्मा हूं. शेरा एक ही ब्रह्मांड है, उसका ब्रह्मा मैं हूं, आई एम द क्रिएटर. तो भगवान ने इसका उत्तर तो वो कुछ कह के नहीं सुनाया, इसका प्रत्यक्ष डेमोन्स्ट्रेशन देना चाहते थे. तो थोड़ी देर में और एक व्यक्ति आए, उनके पांच मुख थे, उन्होंने दंडवत प्रणाम किया, उपविशंतु पधारिए बैठिए, और आए छह मुख वाले, और फिर धीरे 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 100 फिर 1,000 और 1,00,000 लाखों सिर वाले आए, और उन्होंने अपने अपने स्थान ग्रहण कर लिए. तब ब्रह्मा को पता चला, और उन सभी के मध्य में हमारे ब्रह्मा एक मच्छर की तरह या जो चूहा बैठा हुआ है, बाकी तो हाथी है या पहाड़ है, पहाड़ जैसे विशाल काय. और अरे अरे, तो भगवान की सृष्टि विशाल है, सर्वत्र है. वैसे और भी एक समय उन्होंने देख ही लिया. नॉर्मली जब धर्म से ग्लानी रभवती, धर्म की ग्लानी होती है और भगवान के प्राकट्य का समय आता है, तो देवता वैसे क्षीर सागर जाते हैं और वहीं से प्रार्थना होती है. या लास्ट टाइम भी ब्रह्मा जी ने प्रार्थना की और भगवान कहे यस यस जस्ट नाउ कमिंग, अभी अभी आता हूँ, आप आगे बढ़ो, आप भी जन्म लो मथुरा वृंदावन में. तो हुआ. लेकिन एक समय ऐसे जीव गोस्वामी समझाते, जीव गोपाल चंपू में देवता सीधे गोलोक वृंदावन जाकर निवेदन करने वाले थे. धर्म शग्लानि रभवति अभ्युथानम अधर्मश्च तदात्मानम, समय हो चुका है सृजाम्य हम. तो उनको पहले ब्रह्मांड से बाहर निकलना भी तो होगा, तभी तो वे वैकुंठ जगत में या दिव्य जगत में प्रवेश करते हुए फिर हरिधाम, फिर अयोध्या धाम, साकेत धाम, फिर गोलोक धाम पहुंच सकते थे. तो ब्रह्मांड से कैसे निकले? मैं क्या क्या सुना रहा हूँ. जो भी सुना रहा हूँ सच ही सुना रहा हूँ, लेकिन मैं सोच रहा हूँ कि थोड़े से समय में आपको क्या मैं इसको पूरा कर ही लेता है. तो हुआ, तो ब्रह्मा
और देवता, उनको याद आया कि जब वामन भगवान वामन के बन गए त्रिविक्रम, उसने दूसरा कदम जो उठाया तो उनके चरण ने स्पर्श किया ब्रह्मांड का जो कवर है, आवरण है। श्रील प्रभुपाद लिखते हैं ब्रह्मांड इज लाइक अ, या तो तरबूजा है या फुटबॉल है ऐसा भी, और हम सब उसके अंदर है तो थिक कवरिंग है। तो भगवान ने जब अपना दूसरा कदम उठाया तो उससे स्पर्श मात्र से थोड़ा धक्का ही लग गया। और ये फुटबॉल या तरबूजा पंक्चर हुआ, फ्रैक्चर हुआ और एक सुरंग बन गया, टनल। और फिर बाहर का जल जो कौन सा है, कारणोदक, महाविष्णु के अंग से जो स्वेद कहो या जल जो उत्पन्न होता है उससे बन गया सागर। और इन सागरों में अनंत कोटि ब्रह्मांड तैरते रहते हैं, तैर रहे हैं। तो देवताओं ने सोचा कि बाहर निकलना है ब्रह्मांड के बाहर, तो वहां से हम जा सकते हैं जो सुरंग बना है, जो टनल है। तो सभी जाने लगे तो वह जैसे बाहर का जल जैसे छत में भी कभी लीकेज हो जाता है तो जल गिरता रहता है, तो बाहर का जल अंदर बह के आ ही रहा था और उसी के किनारे किनारे देवता लोग बाहर जा रहे थे। वैसे जो जल अंदर आया तो फिर कहना ही होगा आपको, यही है गंगा मैया के पद नख नीर जनित जन पावन, केशव धृत वामन रूप जय जगदीश हरे। उनके पद नख नीर जनित जन पावन, उनका पद का नख को नीर ने, नीर मतलब जल ने, बाहर से आने वाले जल ने स्पर्श किया और फिर वही बन गई गंगा, आकाश गंगा, आकाश गंगा या स्वर्ग गंगा, फिर पृथ्वी पर गंगा आ गई, फिर पाताल गंगा भी है, सर्वत्र बहती है ये गंगा। तो देवता जब उस मार्ग से बाहर पहुंचे और जब देखने लगे तो आ उनको अचरज हुआ, व्हाट इज दिस, ये क्या है। जिस तरफ भी देखते हैं ब्रह्मांड ये ब्रह्मांड है, और ये ब्रह्मांड हमारे ब्रह्मांड से कई गुना अधिक विशाल है, बड़े हैं। हमारा ब्रह्मांड ही सबसे छोटा है, इसीलिए हमारे ब्रह्मा के केवल चार ही सिर है, मिनिमम फोर ही है, क्योंकि फोर डायरेक्शंस भी है, इसलिए उनको मुड़ के देखने की जरूरत नहीं है, पीछे मुड़ या दाहिने मुड़, जहां भी है वो देखते हैं। तो इस समय उनको सारे देवताओं को पता चला कि और भी ब्रह्मांड है, ब्रह्मांड। तो मेरा कहने का तात्पर्य, उसमें कुछ अधिक तात्पर्य लिखा नहीं है, इसका भी फायदा उठाते हुए मैं
ये कहना चाह रहा था कि ये भी कहा ही कि सुखदेव गोस्वामी कितनी सारी बातें जानते हैं, क्योंकि वो कितनी सारी बातें केवल वो जैन की ही नहीं है, क्योंकि उनके वो बात कर रहे हैं, उज्जैन की बात कर रहे हैं, धीरे धीरे भारतवर्ष की बात करते रहते हैं, अन्य ब्रह्मांडों की बात करते रहते हैं, और संभवामी युगे युगे की बात करते रहते हैं। भगवान अलग अलग युगों में अलग अलग रूपों में प्रकट होते हैं, और फिर उनके नानावतार मकरोद भुवनेशु, किंतु का सारा वर्णन है, हर अवतार का नाम रूप गुण लीला धाम है, उनके परिकर है। जैसे श्रीमद् भागवत, या इन अदर वर्ड्स, ये श्रीमद् भागवत कथा केवल श्रीमद् भागवत कथा ही नहीं, सारे पुराण भी कहो या फिर महाभारत या श्रील प्रभुपाद कहा ही करते थे, हिस्ट्री ऑफ ग्रेटर इंडिया, पूरे एक समय इंडिया वाज पूरा, पूरी पृथ्वी पर भारत फैला हुआ था, उससे भी और भी बड़ा वैसे भारत है, भारत वर्ष, जिस जब वर्ष की बात करते हैं तो वह तो कितनी सारी, वैसे कितनी सारी बातें तो है, स्थान है और व्यक्तित्व है, भगवान के अवतार है, उन भगवानों के परिकर है, भक्त है, और कहाँ कहाँ प्रकट हुए उन स्थानों का वर्णन है, और ये सारा इतिहास है, इतिहास, दिस इज हिस्टोरिकल अकाउंट। आजकल फैशन हो चुकी है द इंटेलेक्चुअल्स, जो बुद्धिजीवी लोग, पाश्चात्य देशों के प्रभाव से स्पेशली ब्रिटिशर्स आए और उन्होंने हमारा ब्रेन, दे वॉश्ड आवर ब्रेन, वॉश्ड आवर ब्रेन की डर्टीड आवर ब्रेन, हमारे ब्रेन को बिगाड़ दिए, खराब किए, गंदा बनाए। उसे श्रील प्रभुपाद के विरोध में भी ऐसा कोर्ट कचहरी चल रही थी, स्वामी जी हैज वॉश द ब्रेन्स ऑफ आवर चिल्ड्रन, अमेरिकन बॉयज एंड गर्ल्स जो ज्वाइन किए, उनके सारे पेरेंट्स थोड़े इकट्ठे हुए और उन्होंने कहा कि स्वामी जी हैज वॉश्ड आवर ब्रेन्स। तो प्रभुपाद का ऐसे प्रभुपाद कहे भी होंगे, या हम सोचते थे कि दे हैव नॉट, प्रभुपाद हैज वॉश्ड द ब्रेन्स बिकॉज यू डर्टीड देयर ब्रेन्स। आप सारे माता पिता मिलके अपने पुत्रों के दिमाग को खराब किए, गंदा किए, कैसे विचार दिए उनको, विनाश काले विपरीत बुद्धि थी आपने। तो फिर अगर उसका वॉशिंग हुआ, सफाई की, तो अच्छा हुआ ना,
प्रभुपाद ने जो भी किया ही वॉश द ब्रेन्स, तो वॉशिंग करना अच्छा है कि नहीं? यस और नो? और उसके लिए तो इसकी सराहना होनी चाहिए, कुछ पुरस्कार मिलना चाहिए। ये नहीं कि जिसने वॉश द ब्रेन्स उसको कोर्ट कचहरी ले जाए, उनके अगेंस्ट कुछ मुकदमा कहते मुकदमा चलाए। हरी हरी। तो वैसे हमारे इस्कॉन टेम्पल्स आर जैसे पाश्चात्य देशों में कार वॉश सेंटर ऐसे होता है, कार का वॉशिंग सेंटर्स। तो हमारे इस्कॉन टेम्पल्स आर ब्रेन वॉशिंग सेंटर्स। सारी दुनिया बिगाड़ रही है दुनिया वालों को, औरों को। तो फिर किसी न किसी को सफाई करनी होगी। तो सुखदेव गोस्वामी वही कर रहे हैं इस परंपरा में, हमको वही कार्य करना है, वॉशिंग द ब्रेन्स का। और इतना सारा इग्नोरेंस है, अज्ञान है, उसकी कुछ सीमा ही नहीं। या मैं कह ही रहा था कि ये पुराण में से पुराणमपि नवम पुराणों की आया। और डेलीगेट्स का स्वागत है ऑल द वे फ्रॉम कैपिटल ऑफ द कंट्री हस्तिनापुर से। हस्तिनापुर नहीं, क्या उसका इंद्रप्रस्थ से सुस्वागतम। हाउ इज गोपाल कृष्ण महाराज? विल बाद में बता दो। आर यू कैन टेल मे बी इफ यू हैव। टुडे बाय एंड ऑफ टुडे बेटर आइडिया आएगी। थैंक यू फॉर लिटिल बेटर न्यूज, गुड मॉर्निंग न्यूज। तो पुराणों को कहते कि पुराणम अपि नवम, पुराण पुराने होते हुए भी कैसे है, नए है। दे आर ओल्ड बट दे आर फ्रेश, आज की ताजी खबर जैसे। तो पुराणों में और भागवत महापुराण में जो बातें लिखी है ताजी है, फ्रेश है, पुरानी होती ही नहीं। और इन पुराणों में इंक्लूडिंग ये भागवत महापुराण, इसमें जो वर्णन है भगवान के सारे सृष्टि का वर्णन है। और हमने जब सृष्टि कहा तो द वर्ल्ड हैज नो क्लू कि ये तो सृष्टि है ही, जो दृश्य जगत है जिसको हम देख सकते हैं, सूंघ सकते हैं या इसको सुन सकते हैं, कुड स्मेल एंड टच एंड लाइक दैट। इसके परे और भी एक सृष्टि है, परस्तस्मात् तो भाव अन्य व्यक्तो व्यक्ता सनातनः। इस व्यक्त और अव्यक्त, कभी सृष्टि होती है और सृष्टि के उपरांत स्थिति होती है, फिर होता है प्रलय होता है। लेकिन एक स्थान, एक स्थल, एक जगत ऐसा भी है जो कैसा है, सनातन। न तो उसकी किसी समय सृष्टि हुई। और नियम है वैसे, इट्स अ बिग लॉ, जिसकी शुरुआत होती है उसका अंत होना ही चाहिए, होता ही है।
जैसे जातस्य ही ध्रुवम मृत्यु, जातस्य ध्रुवम, ध्रुवम शब्द महत्वपूर्ण है, निश्चित ही जन्म हुआ है मृत्यु होगा, मृत्यु होगी, शुरुआत हुई है अंत होगा। तो ये संसार बहुत विशाल है, इसका भी ज्ञान नहीं है दुनिया वालों को, साइंटिस्ट को, साइंटिस्ट कौन होते हैं, उनको क्यों ज्ञान होना चाहिए? वैसे ज्ञान ज्ञान तो उनको होता है, आचार्यवान पुरुषो वेदा, ये नियम है, आचार्यवान पुरुषो वेदा, वे पुरुष वे लोग जिनके आचार्य है, जिन्होंने आचार्य को अपनाया है, स्वीकार किया है अपने जीवन में, ऐसा आचार्यवान पुरुषो वेदा, मतलब आचार्यवान ही बनेगा ज्ञानवान, आचार्यवान बनेगा ज्ञानवान, ऐसी व्यवस्था है। या फिर ये शास्त्र है, शास्त्र चक्षुषा, शब्द योनित्वात् वेदांत सूत्र कहता है, शब्द योनित्वात्, सारा ज्ञान का स्रोत है, सोर्स है शास्त्र योनित्वात् या शब्द योनित्वात्। और तो वे शब्द है, फिर इसको ये भी कहा है, शब्द ब्रह्म पर ब्रह्म, शब्द ब्रह्म की मदद से हम पर ब्रह्म को जान सकते हैं, ऐसा कपिल भगवान का है। और केवल भगवान को ही नहीं जान सकते, जो जो भी जिसका भी अस्तित्व है, एग्जिस्टेंस है, उस सब को हम जान सकते हैं और देख भी सकते हैं, तो शास्त्र की मदद से। तो वेल, ये भारत भाग्यवान है या सारे शास्त्रों की शास्त्र उपलब्ध है, और कितने सारे शास्त्र है, मैं सोच रहा था, और जो धर्म है और तथा कथित धर्म है, उस धर्म तो एक ही होना चाहिए, भगवान एक है और हम सब उनकी संतानें हैं, तो दो या चार या अनेक धर्म नहीं हो सकते, है भी नहीं, एक ही धर्म है, उसका नाम है भागवत धर्म या सनातन धर्म हम नाम दे सकते हैं। अगेन वही नियम आप लागू करो, कोई धर्म 500 साल पहले जन्म हुआ, एक धर्म का आपको पता है, नाम नहीं कहूँगा, वह एक का 1400 या 1500 वर्ष पूर्व दूसरे धर्म का जन्म हुआ, कोई पैगंबर हुए, फाउंडर बन गए, 2023 साल पहले और एक धर्म का प्रारंभ हुआ, जन्म हुआ, और फिर 2500 वर्ष पूर्व और एक धर्म का, यू नो विच वन। तो इनका क्या होगा, शुरुआत हुई है तो अंत होगा ही, हम देख रहे हैं अंत हो रहा है, उनके टुकड़े हो रहे हैं, उनका विलय हो रहा है, प्रलय हो रहा है, ऑलरेडी यू कुड सी इन फ्रंट ऑफ आवर आईज, या जैसे हिस्ट्री
उसकी हम अगर पढ़ेंगे तो इन ड्यू कोर्स ऑफ टाइम जिन्होंने जन्म लिया है, धर्मों ने जन्म लिया है धर्म का, तो उनका मृत्यु भी होगा, अंत भी होगा। सूनर और लेटर का ही प्रश्न है, सूनर और लेटर, बट फॉर श्योर अंत होगा। लेकिन भागवत धर्म जिसको सनातन धर्म भी कहते हैं, सनातन मतलब शाश्वत, ऐसे जीव भी शाश्वत है, ममई वंशो जीवलोके जीवभूत सनातन, जीव सनातन है। तो जीव से एक बात अलग नहीं की जा सकती और वो है क्या, धर्म। शक्कर का धर्म प्रभुपाद क्या कहते हैं, शुगर का धर्म क्या है, स्वीटनेस मिठास, उसको अलग कर सकते क्या, नेवर। और नमक का, बिजली का, आज भी शॉक टच इज शॉक इलेक्ट्रोकेशन, अब भविष्य में वैसा ही रहेगा। तो उसी प्रकार जीव का भी धर्म जीव से अलग नहीं किया जा सकता, उसको ढक दिया जा सकता है, वो जीव भूल सकता है इत्यादि इत्यादि, दैट हैपन्स। तो वह जीव का धर्म है सनातन धर्म, भागवत धर्म। तो जो स्वयं को ओ हम ईसाई है, ईसाई हमारा नहीं है, तुम्हारा धर्म भागवत धर्म है, कोई कहता हम मुस्लिम है, नो तुम्हारा धर्म भागवत धर्म, हर जीव का धर्म। कभी कभी हम लोग सोचते रहते हैं, जब भगवान ने कहा सर्वधर्मान परित्यज्य मामेकं शरणं व्रज, तो हम कहते मतलब ये ईसाई धर्म छोड़ो, सर्वधर्मान परित्यज्य भगवान ने कहा है, या ये धर्म छोड़ो वो धर्म छोड़ो क्योंकि सर्वधर्मान परित्यज्य कहा है। किंतु बंधुओं, मित्रों, माताओं, जब भगवान ने कहा सर्वधर्मान परित्यज्य, तब इसमें से मैंने कहा एक 500, एक 1500, एक 250, 2500, 2000, ये तो 5000 वर्ष पूर्व की बात चल रही है। जब भगवान ने कहा सर्वधर्मान परित्यज्य, तो इसमें से किसी धर्म का उल्लेख भगवान सोच भी नहीं रहे थे। तो कर्मकांड धर्म कहो, ऐसे ऐसे धर्म, या गौण धर्म, या कर्मकांड ज्ञानकांड केवल विशेर भांड इसका, या भुक्ति कामी मुक्ति कामी सिद्धि कामी सकल आशान, इसके साथ तथा कथित धर्म के कृत्य जुड़े हुए हैं। मुक्ति कामी भुक्ति कामी सिद्धि कामी हरि हरि। तो वह या वेल, मैं ये भी सोच रहा था, और जो भी धर्म प्रचलित तो है ही, तो बड़े गर्व के साथ कहते वी आर द बुक ऑफ रिलीजन, द बुक ऑफ रिलीजन। किसी का बाइबल है, किसी का कुरान है, किसी का तोरा लगता है, किंतु हमारा क्या है, वी हैव लाइब्रेरी ऑफ रिलीजन। Not just the book of religion. और प्रभुपाद का एक बुक है, फिर प्रभुपाद कहते हैं एक पॉकेट डिक्शनरी होती है, और फिर एक बहुत बड़ी अंग्रेजी क्या कहते हैं उसका पॉपुलर नेम, हाँ
Okay. So, unfortunately, anyway, इसका अंदाजा हम लगा सकते हैं. वैसे ऐसा ही कोई बदमाश इन्वेडर आक्रमक मिडल ईस्ट की ओर से आया, वो बिहार में था, नालंदा यूनिवर्सिटी जहाँ है. उसने भी सोचा जब हमारे पास द बुक ऑफ रिलीजन है और इस यूनिवर्सिटी में बहुत बड़ा ग्रंथालय है, ग्रंथ ही ग्रंथ है, उसकी क्या आवश्यकता है जब हमारे पास द बुक ऑफ रिलीजन है. ऐसा सोचकर उसने नालंदा यूनिवर्सिटी को आग लगाई और वहां के ग्रंथ 4-6 महीने जल रहे थे. जस्ट कल्पना करो कितना ज्ञान का भंडार और कितने सारे ग्रंथ और ग्रंथालय. व्हाट इज अ लॉस, ऐसा हम भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर भी कहे. ओके, भगवत गीता भागवत छोड़ के बाकी सब जितनी भी पुस्तकें हैं जो भी है बुक्स है उसको आग लगा दो, नो लॉस, नथिंग मच इज लॉस्ट. लेकिन ये इनका जो द बुक ऑफ रिलीजन है उसके संबंध में ऐसा नहीं कहा जा सकता. ये सब बच्चे रिलीजन हैं और धीरे धीरे जल्द ही बूढ़े होके मर जाएंगे. और ये भागवत धर्म सनातन धर्म सदा के लिए बना रहेगा. इस्लाम इज जस्ट अ मायावाद. हमारे मायावादी है ना, तो यही है इस्लाम. तो मायावाद भाष्य सुन ले होइल सर्वनाश, तो वैसा भी उसको सुनने पर भी हरी हरी. और ईसाई मसीह, आई थिंक ही वॉज गुड पर्सनैलिटी, सन ऑफ गॉड, डिवोटेड वगैरह. लेकिन वे भी वैसे फॉर हायर एजुकेशन पे भारत आए थे. आपके जानकारी के लिए शायद ईसाई मसीह जब 12 साल के थे फैमिली लॉस्ट हिम, कहीं गुम हो गए. और जब 30 साल के थे तो पुनः वे प्राप्त हुए. तो उनका लाइफ बिटवीन एज 12-30, दे हैव नो क्लू कि वे कहाँ थे, क्या किया, दिस दैट, नो आइडिया. ऑफ कोर्स वे भारत में थे, इवन उन्होंने जगन्नाथपुरी रथ यात्रा में रथ को खींचा. उनकी समाधि जम्मू कश्मीर में है, अक्वेरियन गॉस्पेल करके, क्रिश्चियन उनका अक्वेरियन गॉस्पेल करके उनका शास्त्र है या बाइबल का एक पार्ट है. तो उसमें ये जानकारी भी उपलब्ध है कि वे भारत में थे, ये किया, ये किया, वो किया. तो वैसे वे सिद्ध पुरुष भी थे ईसाई मसीहा. तो उन्होंने कई सारे चमत्कार दिखाए, अंधे को उसको दृष्टि प्राप्त हुई. तो पानी का कोई घड़ा था,
उसको शराब बना दिया, वाइन। कई सारे लोग इकट्ठे हुए थे, उनके पास एक ही लोफ ऑफ ब्रेड था। देखिए इन्होंने क्या किया, सबको खिलाया भरपेट, एक ब्रेड से। ये वही हमारे जो अक्षय पात्र, वो वाला नहीं जो पांडवों के समय का, द्रौपदी के पास, पांडवों के पास अक्षय पात्र, अक्षय, कभी क्षय नहीं होने वाला। तो कृष्णा कुछ ग्रहण किए, कृष्ण का पेट भर गया तो उनका भी पेट भर गया। किसका? दुर्वासा एंड कंपनी। अकेले नहीं, 10,000 शिष्यों के साथ, भोजन तैयार करो। तो सभी चिंतित थे, लेकिन कृष्ण ने, नमे भक्त प्रणश्यति, मेरे भक्त का कभी विनाश या पराजय नहीं हो सकता। तो भगवान दे सहायता की, हेल्पिंग हैंड। तो ऐसा ही कुछ नकल करके कुछ कहानी बनाई होगी, कृष्ण ने सबको खिलाया या स्वयं खाए तो सबका पेट भर गया। तो ऐसे कुछ चमत्कार उन्होंने दिखाए, और जहाँ चमत्कार वहाँ नमस्कार होता है, जहाँ चमत्कार वहाँ नमस्कार। तो हमारे देश में कई सारे ऐसे चमत्कारी महात्मा हैं, और आज का स्वामी, कल का नारायण, स्वामी नारायण, स्वामी स्वामी, और कुछ समय के लिए स्वामी, और फिर वन फाइन डे हैज बिकम नारायण बन गए। सो ये भी कुछ, ये कुछ ह्यूमन वीकनेस ही है, केवल इंडियंस की बात नहीं है। तो वहाँ भी उन्होंने देखा, तो वैसे प्रसिद्धि तो ये थी कि सन ऑफ लॉर्ड, सन ऑफ गॉड, लेकिन धीरे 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 उन्हीं को सन को ही बना दिया, गॉड बना दिया उन्होंने, कुछ लोगों के अनुसार। तो वह भारत भूमि ते मनुष्य जन्म हुई लजार, जन्म सार्थक करी कर परोपकार। आप लोग, हम लोग और भारत में जन्मे हैं, तो वैसे यहाँ का जो ज्ञान उपलब्ध है, उपलब्ध ज्ञान है, शास्त्र है, ये केवल भारतीयों के लिए नहीं थे। और वैसे शास्त्र है ना, इदम शास्त्रम प्रमाणम ते, कृष्ण ने कहा। तो शास्त्र मतलब उसको साइंस कहते हैं, शास्त्र मतलब साइंस। तो फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, बायोलॉजी, बॉटनी, एस्ट्रोनॉमी, दिस दैट, ये सब शास्त्र की बातें हैं। तो कि हर देश के लिए अलग अलग ये शास्त्र होता है क्या? H2O, टू पार्ट्स ऑफ हाइड्रोजन, वन पार्ट ऑफ ऑक्सीजन, एंड कैटलिस्ट हो कौन सा, KLMNO4 कैटलिस्ट, तो क्या होगा? वाटर बनेगा। ये शास्त्र है, दिस इज केमिस्ट्री। आई वॉज अ केमिस्ट्री स्टूडेंट। तो हर जगह बदलता तो नहीं है, दिस इज एवरीवेयर द सेम शास्त्र। ये नहीं कहो दिस इंडियन शास्त्र, दिस इंडियन साइंस, दिस अमेरिकन साइंस, दिस ऑस्ट्रेलियन साइंस, दिस इज नो। सो लाइक दैट ये गीता भागवत शास्त्र है, एकम शास्त्रम देवकी पुत्र गीतम, एकम शास्त्रम देवकी पुत्र गीतम। तो ये शास्त्र पर्याप्त है सारे संसार के लिए,
तो वह तो वैसे भारत का शास्त्र नहीं है, भगवान का दिया हुआ शास्त्र है। माया मुग्ध जिवेर नहीं स्वतः कृष्ण ज्ञान, जिवेर कृपाय कैला कृष्ण वेद पुराण। कृष्ण ने, भगवान ने सभी जीवों के कल्याण के लिए, उद्धार के लिए ये शास्त्र दिए हैं, शास्त्र का ज्ञान दिया है। वह कहीं फुटनोट नहीं, फॉर इंडियंस ओनली, दिस इज लिमिटेड टू द हिंदूज ओनली, नो। तो द प्रेजेंट वर्ल्ड जो है, जगत जो है, इतना अज्ञानी है। वैसे ज्ञाज्ञो ज्ञाज्ञो एक शब्द आता है। ये संसार में दो प्रकार के व्यक्तित्व रहते हैं, एक ज्ञ मतलब जानकार, ज्ञानवान, और दूसरे अज्ञ, ज्ञ अज्ञ। इन दोनों को साथ में कहेंगे तो क्या होगा? ज्ञाज्ञो ज्ञाज्ञो। तो एक तो ज्ञ तो भगवान है और भगवान के भक्त है, वे ज्ञ है, ज्ञानवान है, या इवन त्रिकालज्ञ है। लेकिन अधिकतर बची हुई दुनिया तो अज्ञ है। तो यहाँ कुछ इंडियंस ओनली, हिंदू ओनली, ऐसा प्रश्न ही नहीं है। इसीलिए देखिए, भगवान ऐसा क्यों सोचेंगे? Why could Krishna think like this? तो सर्वस्य च अहम् हृदि सन्निविष्टः, मैं सबके हृदय प्रांगण में बैठा हूँ। ये सब तो भगवान ने जब कहा सर्वस्य, इसकी इंटरप्रिटेशन की आवश्यकता ही नहीं ना। सर्वस्य, इसके कोई भाष्य की आवश्यकता है? सर्वस्य मतलब सर्वस्य, सभी के हृदय प्रांगण में मैं बैठा हूँ। और आप बैठ कर मैं क्या करता हूँ? मत्तः स्मृतिर ज्ञानम अपोहनम च, मुझसे ही आता है नॉलेज, रिमेम्बरेंस, फॉरगेटफुलनेस मुझसे आती है। तो इस संसार में कोई अज्ञ है, अनाड़ी है, अडानी है कि अडानी, अनाड़ी है। अडानी अनाड़ी, तो या अडानी अनाड़ी है हो सकता है। तो ये सब संसार में इतना अज्ञान है, और लोग कई सारे जीव भगवान को भूल चुके हैं, भगवान को भूल चुके हैं, और हम भाई भाई है इस बात को भूल चुके हैं। वी आर ऑल ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, हेड ऑफ द फैमिली कौन है? लॉर्ड श्री कृष्णा, कृष्ण कन्हैया लाल की, और हम सब उसके हम भूल गए। ये दुनिया भुला देती है। सकाले न महता योगा नष्ट परंतप, तो एक व्यक्ति अपने मित्र को मिलने के लिए आया। आई हैव लिटिल एग्जांपल, मैं कहते रहता हूँ। तो वह या पाटिल पटेल को मिलने आए, तो पाटिल ने आकर खटखटाया या बेल बजाई, तो कई बार छोटे बालक, दे आर द फर्स्ट वंस, द्वार खोल दिया,
Is your father here? Oh, पता लगवा के आता हूँ मैं. तो बालक जाता है पिताजी का पता लगवाने. तो पटेल जी का घर बहुत बड़ा विशाल, तो थोड़े देर लगी लेकिन ढूंढ निकाला ही बालक ने. और कहा कि आपके मित्र वो पाटिल है ना, वो आपको मिलने आए हैं. तो पटेल नॉट इंटरेस्टेड, पाटिल को मिलना नहीं. ओ दैट पाटिल, वो तो आते ही रहते हैं. उनको जाके बता दो कि मैं यहाँ नहीं हूँ. The child is back at the door. The child ने, बच्चे ने क्या कहा? मेरे पिताजी ने कहा, मेरे पिताजी ने कहा. क्या कहा होगा? मैं यहां नहीं हूं. तो God doesn't exist, भगवान नहीं है, भगवान नहीं है. ये आइडिया देने वाले भी भगवान ही है. कहा है उन्होंने मत्तः स्मृतिर ज्ञानम अपोहना च. जो भूलना है ये मुझसे आता है. जो भूलना चाहते हैं तो भूले बिना तो पाप नहीं कर सकते. वे है और देख रहे हैं, वे साक्षी है. ये सब ऐसे कॉन्शियस हम हो जाएंगे, गॉड कॉन्शियस, कृष्ण कॉन्शियस, तो फिर हम लोग पाप नहीं करेंगे, भोग नहीं भोगेंगे. लेकिन क्या करो, मारो गोली भगवान को. किल गॉड और ही डजंट एग्जिस्ट. और फिर उनकी प्रॉपर्टी वगैरह हड़प लो. सारा संसार उन्हीं का है और मजा चख लो. फिर संडे हो या मंडे, खाते जाओ अंडे लेकिन पड़ेंगे डंडे. ये उनको पता नहीं है. है नहीं, है नहीं. सो और ये कालावधि जो टाइम, टाइम जो है, टाइम, टाइम इज इटर्नल अकॉर्डिंग टू बलदेव विद्याभूषण कॉमेंट्रीज. कहते एक तो ईश्वर, दूसरा जीव, तीसरा क्या काल, चौथा प्रकृति और पांचवा है कर्म. ये पांच में से चार शाश्वत है. कर्म इज टेम्पररी. तो इंक्लूडिंग टाइम, टाइम इज इटर्नल. तो इस संसार को की अधिकतर जनता को आइडिया नहीं है, बहुत सारी आइडिया नहीं है, क्योंकि वे प्रत्यक्षवादी कहलाते हैं. लोगों के कम से कम दो प्रकार हो सकते हैं, एक प्रत्यक्षवादी और दूसरे परोक्षवादी. प्रत्यक्षवादी, परोक्षवादी. प्रत्यक्ष मतलब प्रति अक्ष, आंखों के सामने है, दिख रहा है, फिर है. या अपने और इंद्रियों का उपयोग करते हैं, अगर सूंघ सकते हैं तो है, देख सकते हैं तो है, जो देख नहीं सकते वो नहीं है. Show me your God. Show me your God. वो समझते कि God है नहीं तो कैसे दिखाएंगे. Show me God. अगर दिखाओगे तो है. ये प्रत्यक्षवादी है. या अभी फिर वे कहते हैं Seeing is believing. Seeing is, जब हम देखेंगे तो विश्वास करेंगे. लेकिन हमारा स्टैंड क्या है, हमारा सिद्धांत क्या है? Hearing is believing. Hearing is believing. You hear from the right authority. और authority जो भी कहती है सत्य ही कहती है. सर्वमेतद् ऋतं मन्ये यन्मां वदसि केशव.
अर्जुन ने भी सुनते सुनते दसवें अध्याय में कृष्ण से कहा, सर्वमेतद् ऋतम, ऋतम मतलब सत्य, सर्वमेतद् ऋतम मन्ने यन्माम वदसि केशव, हे केशव आप जो भी कह रहे हो सत्य ही कह रहे हो। और फिर एवं परंपरा प्राप्तम, वही सत्य परंपरा में उसको दोहराया जाता है, सुनाया जाता है, पढ़ाया जाता है, पठन पाठन। तो ये टाइम फैक्टर का भी आइडिया नहीं है इस संसार को। उनके अनुसार या बहुत कुछ 5000 ईयर्स अगो हम तो महाभारत को इतिहास कहते हैं, और वो युद्ध हुआ, उस युद्ध में कैसे कैसे अस्त्र, अग्नि अस्त्र, वायु का अस्त्र, ये अस्त्र वो अस्त्र। तो वेस्टर्नर्स या इंटेलेक्चुअल्स या नहीं, दिस इज माइथोलॉजी, इट्स नॉट पॉसिबल कि 5000 वर्ष पूर्व तो लोग गुफा में रहते थे। उनके पास वस्त्र भी नहीं थे, दे वर जस्ट नेकेड। और एक दूसरों के साथ कुछ लड़ाई करनी है तो कोई पत्थर फेंकते थे या पेड़ का कुछ डाली शाखा ले लिया और आ जाओ दोस्तों। और आप कह रहे कि ऐसे ही अस्त्र थे, ऐसे वैसे अस्त्र थे, ये कैसे संभव है? इट्स माइथोलॉजी। Yeah, so human being, what is that, Adam, right? The first Adam and Eve. Why you Manu or ऐसा वो मान, ऐसा उनके मान्यता, 10,000 पहले Adam, Adam and Eve हुए, और उनसे फिर प्रकृति या मनुष्य बने। सच ए सिंपलिस्टिक इंफॉर्मेशन या नॉलेज। गॉड क्रिएटेड वर्ल्ड इन 6 days, एंड 7th day ही टुक रेस्ट, एंड दैट वॉज संडे। और तब से सब लोग रेस्ट करते हैं, टेक रेस्ट ऑन संडे हॉलीडे, बिकॉज गॉड टुक हॉलीडे, टुक ब्रेक फ्रॉम द वर्क। सो फिर हम जब कहेंगे कि राम त्रेता युग में आए थे, दैट इज हाउ मेनी ईयर्स अगो, लगभग 1 million years ago, 10 lakh वर्ष पूर्व राम थे। व्हाट अबाउट नरसिंह देव के? और ये फर तो ये युग का आइडिया ही नहीं है। ये जो काल है, 4 युग और फिर महायुग और 72 महायुगस का एक कल्प होता है। और कृष्ण प्रकट कब होते हैं? कल्पे कल्पे, नॉट युगे युगे। कृष्ण का प्राकट्य कल्पे कल्पे, एक कल्प में एक बार आते हैं, और उसके तुरंत बाद फिर चैतन्य महाप्रभु भी आते हैं। फिर इसी के साथ सहस्र या 1000 साइकल्स से एक दिन, फिर और 2000 से रात और दिन, फिर सप्ताह महीने और वर्ष। ब्रह्मा कितने वर्ष जीते हैं? 100 साल। ब्रह्मा के 100 साल ये महाविष्णु का क्या हुआ? उत्श्वास हुआ, उत्श्वास। एक श्वास होता है, फिर उत्श्वास होता है, श्वासोत्श्वास, इनहेलेशन एक्सहेलेशन। एक्सहेल करते हैं
तो 100 साल ब्रह्मा के, तो भगवान कितनी बार सांस लेते? एक ही बार लेते हैं क्या? लेते ही रहते ना, इज इटर्नल। इसीलिए प्रकृति को भी शाश्वत कहा है। स्थिति प्रलय ये सब होता है, लेकिन जो एलिमेंट्स जो है, पृथ्वी आप तेज वायु आकाश, ये शाश्वत, ये भी शाश्वत है। सो द वर्ल्ड नीड्स टू ओपन अप। विशाल दृष्टि या दूर दृष्टि या त्रिकालज्ञ बनाना होगा संसार को। और यही यही प्रयास है। तो चैतन्य महाप्रभु जब हरिनाम के प्रचार प्रसार की बात किए, तो उन्होंने कहा, पृथ्वी थे अच्छे जत नगर आदि ग्राम, सर्वत्र प्रचार हुई बे मोरना। उन्होंने नहीं कहा कि पृथ्वी इंडिया इंडिया थे, इंडिया इंडिया के नगरों में ग्रामों, पृथ्वी पृथ्वी पर जितने भी लोग हैं, ग्राम है नगर है, और जिनके नाम हम सुन रहे, दुष्यंत है या इवन राजा परीक्षित को कहा है पृथ्वीपति, वे पृथ्वीपति थे, और हस्तिनापुर वॉज अ कैपिटल, वे राजाओं के राजा सम्राट थे, सो मेनी किंग्स ऑल ओवर द वर्ल्ड ऑल ओवर द प्लैनेट, बट ही वॉज अ एम्परर, पृथ्वीपति। तो ये सारी सोच आजकल सॉल नैरो माइंडेडनेस एंड इग्नोरेंस, इग्नोरेंस इज ब्लिस। तो श्रील प्रभुपाद का ये आंदोलन, जो वैसे चैतन्य महाप्रभु का ही आंदोलन है, संकीर्तन के पितरों, ये कृष्ण कॉन्शियसनेस को फैलाना, मतलब कृष्ण ने दिए हुए ज्ञान को फैलाना, और उनके जैसी लाइफस्टाइल, संस्कृति, आचार विचार, आहार विहार, नेचुरल एंड इटर्नल, इसका प्रचार प्रसार, इवन कल्चरल रेवोल्यूशन, कल्चरल कॉन्क्वेस्ट, ऐसा कुछ प्रभुपाद का कल्चरल कॉन्क्वेस्ट, ये सारे संसार को जीतना है। कैसे? कल्चर से, संस्कृति से, इसको सर्वत्र फैलाना है। और ये फैलाने का कार्य प्रारंभ हो चुका है, और इसी के साथ वसुधैव कुटुंबकम, इसको भी हासिल करना है। हमारे मोदी जी भी G20 के थोड़े भारत बना है चेयरमैन या प्रेसिडेंट, तो इसका फायदा उठाते हुए इंडिया ने तुरंत लक्ष्य बना दिया वसुधैव कुटुंबकम, इट्स अ गुड आइडिया। वैसे हम सारे भाई भाई है, पृथ्वी पर जितने भी लोग रहते हैं, हम सब भाई भाई है, बिकॉज कॉमन फादर इज कृष्णा। हम सब वन वर्ल्ड वन फैमिली। नहीं तो देखो क्या क्या हो रहा है, हम लोग कितने झगड़े रगड़े झमेले चल रहे संसार में, इतने चल रहे हैं कि डिक्लेयर किया जा रहा है वही साइंटिस्ट, दिस वर्ल्ड इज नॉट लिवेबल। इसीलिए उनकी रिकमेंडेशन भी है, लुक फॉर अनदर प्लैनेट। इसीलिए चंद्रमा पर, मंगल पर,
लेकिन अब जिस जैसी मनस्थिति है वैसी मनस्थिति में वहाँ जाएंगे तो वहाँ उसको बिगाड़ देंगे. देन लुक फॉर अनदर प्लैनेट. दिस इज नॉट अ प्रैक्टिकल ऑफ कोर्स नॉट. तो सॉल्यूशन है ग्रंथराज श्रीमद् भागवतम के सारे प्रश्नों के उत्तर कृष्ण कॉन्शियसनेस में है के साथ है. इस ग्रंथों में इसको मैन्यूअल भी कहा जाता है. हम लोग कभी कभी कहते और स्क्रिप्चर्स अलग का मैन्यूअल इस संसार के साथ कैसे डील करना है कैसे रिपेयर करना है कैसे मेंटेन करना है किस दिस दैट मैन्यूअल से. बट वी आर नॉट यूजिंग द मैन्यूअल. ऐसे ही कर रहे हैं तोड़ फोड़. ऐसे ग्लोबल वार्मिंग ग्लोबल पृथ्वी माता का तापमान बढ़ रहा है क्योंकि हमारे डीलिंग्स माता के साथ जो डीलिंग्स होने चाहिए वैसे नहीं हो रहे हैं. इतना सारा एक्सप्लॉयटेशन उपभोग और भोगी बनो भोगी बनो. कृष्ण कहते योगी बनो योगी भव. कृष्ण से योगी भव. और संसार क्या कहता है भोगी भव. फिर भोग से होते हैं रोग. भोग से क्या होते हैं रोग. आपको पता है अमेरिका इज अ मोस्ट सिक नेशन इन द वर्ल्ड. एक सर्वे हुआ किस देश के लोग स्वस्थ है या बीमार है. तो सर्वे का नतीजा परिणाम ये निकाला कि अमेरिका इज नंबर वन सिक नेशन इन द वर्ल्ड. उनको नंबर वन होना पसंद करते हैं. सो सिकनेस की बात हम पीछे थोड़े ही रहेंगे. विल बी नंबर वन. तो ये जब हम मैंने पढ़ा ये सर्वे का रिजल्ट तो मुझे तो आश्चर्य नहीं लगा है ऑफकोर्स क्योंकि लैंड ऑफ अपॉर्चुनिटी कहते इन अमेरिका द लैंड ऑफ अपॉर्चुनिटी. या भोग उपभोग कितने साधन है तो भोग भोगो और बनो रोगी बनो. पहले जाओ फाइव स्टार होटल में स्टाइल से जिएंगे और मरेंगे भी स्टाइल से. फाइव स्टार होटल से शिफ्ट होंगे कहा फाइव स्टार हॉस्पिटल में. हाउ आर यू सर. आई एम फाइन. व्यक्ति लेटा हुआ आईसीयू में. हाउ आर यू. आई एम फाइन. उनको आइडिया ही नहीं फाइन होना मतलब क्या होता है. जो भी है दे हैव नो आइडिया नो क्लू. एनीवे प्रभुज महाराजस माताओं. सो हमें कुछ करना होगा. अगर कोई कर सकता है कोई सुधार कुछ बदलाव कुछ रेवोल्यूशन कुछ क्रांति तो चैतन्य महाप्रभु और उनकी टीम गौड़ीय वैष्णव और भी वैष्णव ही कुछ परिवर्तन कर सकते हैं. और वो कार्य श्रील प्रभुपाद के श्रील प्रभुपाद ने प्रारंभ किया है उनके गुरु महाराज के आदेशानुसार. वैसे भी ये सारी चर्चा भी कहो या ग्रंथ भी कहो ज्ञान भी कहो इंडिया में ही इंडिया लिमिटेड ही था. मतलब हम शेयर नहीं कर रहे थे तो भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर उसके पहले वैसे भक्ति विनोद ठाकुर हमारी परंपरा ही.
हम लोग गोष्ठी आनंद ही है, गोष्ठी में आनंद लेते हैं, सत्य का प्रचार प्रसार हम शेयर करना चाहते हैं औरों के साथ। तो भक्ति विनोद ठाकुर ने भी इन 1896 अपनी किताबें, जिस साल प्रभुपाद जन्मे उसी साल उन्होंने कई सारे किताबें भेजी। एक किताब मैगिल यूनिवर्सिटी में कनाडा में मिला, गोपाल कृष्ण गोसाई महाराज ने देखा वो किताब। महाराज वहाँ कनाडा में थे। हरी हरी। तो वह और फिर ये भक्ति सुदान सरस्वती ठाकुर ने जाओ पाश्चात्य देश में जाकर अंग्रेजी भाषा में प्रचार करो भागवत धर्म का, या चैतन्यस कल्ट, प्रभुपाद कभी कभी चैतन्यस कल्ट। तो वह प्रभुपाद ने वैसे ही किया, और जब अंग्रेजी में किताबें बनी तो प्रभुपाद कहे, नाउ यू प्रिंट माय बुक्स इन एज मेनी लैंग्वेजेस एज पॉसिबल। उनके गुरु ने कहा था अंग्रेजी भाषा में प्रचार करो, तो प्रभुपाद ने अंग्रेजी भाषा में कुछ किताबें भी छपी। तो फिर आगे तुम एज मैनी जितनी भाषाओं में, अधिक से अधिक भाषाओं में आप प्रचार कर सकते हो, भाषांतर कर सकते हो, करो। एंड डिस्ट्रीब्यूट बुक्स मतलब क्या? डिस्ट्रीब्यूट नॉलेज, डिस्ट्रॉय द इग्नोरेंस, तमसो मा ज्योतिर्गमाया। लोगों को अंधेरे से बाहर निकालो प्रकाश की ओर। प्रकाश की ओर मतलब क्या है? भगवान की ओर। प्रकाश के स्रोत ही भगवान है, तो प्रकाश की ओर जाना मतलब भगवान की ओर। तमसो मा ज्योतिर्गमाया। तो जिस प्रकार के संसार की स्थिति है उसको सुधारना है तो ऑन वॉर फुटिंग, समझते, वॉर फुटिंग, जब युद्ध होता है तो एवरीवन इवन लेडीज गन्स लेती है, और हर नागरिक कुछ न कुछ अपनी भूमिका निभाता है। So this has to be done. और श्रील प्रभुपाद ने हमारे लिए जो किया है इसके लिए हम ऋणी हैं प्रभुपाद के। आप क्या समझते हो, आप ऋणी हो कि नहीं? तो क्या हम इस ऋण से मुक्त हो सकते हैं? नहीं। ठीक ही कहा तुमने, सोच के मुंडी हिलाए कि नहीं पता नहीं, लेकिन ऐसा तक नहीं ऐसा ऐसा प्रभुपाद से पूछा था क्या हम इस ऋण से मुक्त हो सकते हैं, तो प्रभुपाद ने कहा नो। पहला रिस्पांस तो नो था, और फिर थोड़ा सोच के प्रभुपाद यस यू कुड डू वन थिंग, एक बात आप कर सकते हो, वो कौन सी है? यू डू एज आई डिड, ऐसा प्रभुपाद का है, तुम वैसे ही करो जैसे मैंने किया। ये कृष्ण भावना का प्रचार प्रसार, फिर कुछ हद तक ऋण से मुक्त हो सकते हैं। आप मुक्त होना चाहते हो या प्रयास तो कर सकते हैं मुक्त होने का, ऋण से मुक्त? यस। तो फिर क्या करना होगा? यू डू एज आई डिड। हम सबको वैसा ही आगे करते रहना है जो प्रभुपाद करते रहे जीवन भर, स्पेशली इस्कॉन के फाउंडेशन के उपरांत जो जो कार्य प्रभुपाद प्रारंभ किए उसको आगे बढ़ाए, विस्तार किए, फैलाए।
इसलिए फिर भक्तिचार्य महाराज यहाँ तक पहुँच गए और कृष्ण भावना की स्थापना उज्जैन में हुई। काफ़ी कुछ सेट करके रखे। या प्रभुपाद ये भी कहा करते थे, यू मेंटेन व्हाट आई हैव क्रिएटेड, कम से कम इतना तो मेंटेन व्हाट आई हैव, मैंने जो बनाया है, निर्माण किया है, अलग अलग कार्य प्रारंभ किए हैं, मेंटेन। ऑफ कोर्स इसको डबल इट कर सकते हैं या ट्रिपल इट कर सकते हैं, एक्सपैंड कर सकते हैं, तो सोने पे सुहागा। सो वेलकम। तो आप भी जाओ सर्वत्र, आपके ट्रैवलिंग पार्टी जाती है, आप लोग छिंदवाड़ा जा रहे हो और कहाँ कहाँ। सो आपका ये आपका समय है, दीज आर योर डेज नाउ। हमारे डेज भी अभी समाप्त हो रहे हैं, काउंटिंग डेज और मे बी मंथ्स और मे बी सम ईयर्स। द फ्यूचर ऑफ इस्कॉन कृष्णा कॉन्शियसनेस इज इन योर हैंड्स। आपके हाथों में स्मार्टफोन है। ये दुनिया मेरी मुट्ठी में है, ये मेरा फ्यूचर। एनीवे दिस दुनिया इज फंक्शनिंग लाइक दैट। सब बैठ के कुछ योजना बनाओ, प्लान करो एंड एग्जीक्यूट द प्लान्स ऑफ स्प्रेडिंग प्रोपगेटिंग कृष्ण कॉन्शियसनेस फार एंड वाइड। ये को कहते हैं ओ प्रभु जी, राधे श्याम कह रहे थे, दो प्रकार के लोग भी होते हैं, शोल्डरिंग द बर्डन, समझते हो, शोल्डरिंग द बर्डन एक पार्टी, दूसरी है बर्डनिंग द शोल्डर। भक्तिचरण महाराज कितना सारा अपने कंधे पर बोझ उठाए थे, तो शोल्डरिंग द बर्डन मतलब वो बोझ कुछ अपने कंधे पर लो। उनको थोड़ा हल्का बोझ, थोड़ा हल्का करो, इसको क्या कहते हैं, शोल्डरिंग द बर्डन। आपके शोल्डर पर कुछ बर्डन लो, शोल्डरिंग द बर्डन। और दूसरा क्या है, बर्डनिंग द शोल्डर। पहले इतना सारा बोझ उठाए है भक्तिचार्य महाराजा आपके लीडर्स, फिर आप ऐसी कोई समस्या वगैरह खड़ी करते हो और उनका बोझ हम बढ़ाते हैं, बर्डनिंग द शोल्डर। समझ में आ रहा है? तो कौन सा पसंद करोगे आप, आपका क्या चॉइस है? हाँ, शोल्डरिंग द बर्डन। सब भक्ति प्रेम स्वामी महाराज और कई सारे उनके लेफ्ट हैंड राइट हैंड मैन यहाँ है।
आप ही हो तो हुआ, तो देख लो कैसे उस बर्डन को आप अपने शोल्डर पर लो, और आपके पास भी काफी बोझ हो रहा है तो फिर औरों को बुलाओ, निवेदन करो ताकि वे आपका बोझ थोड़ा हल्का कर सकते हैं। एकाकी आमार ना ही पाई बल, हरि नाम संकीर्तन है। तो एक व्यक्ति का या कुछ मुट्ठी भर व्यक्तियों का के बस का रोग नहीं है, इट्स नॉट अ कप ऑफ टी, अंग्रेजी में कहते हैं इट्स नॉट अ कप ऑफ टी, वैसे वी डोंट ड्रिंक टी लेकिन ऐसी कहावत है कप ऑफ टी, इट्स नॉट अ माय कप ऑफ टी। तो प्रचार करो और यहाँ के लोकल निवासियों को जोड़ दो, उनको भी बोझ उठाने दो। जैसे मैं कल कह रहा था कि हमने कुछ कॉन्ट्रैक्ट या ठेका नहीं लिया है प्रचार प्रसार का, ये जिम्मेदारी वैसे सभी की है, यहाँ के नागरिकों की है, पुरुषों की है, महिलाओं की है, युवकों की है, युवतियों की है, हर व्यक्ति। सो जारे देखो त्यारे कहो, कृष्ण उपदेश करो और उनको जोड़ो, और ये क्या है बक्स, मेरा बोझ बढ़ा रहे हो। अभी सभी है विनर्स सब पहुंचे हैं। ओके लेट्स लेट्स बांग्ला 104 जन लोग का क्लास सुन से अभी सुना। हाँ सुन रहे हैं आप तो बांग्ला तो 104 जन सुन। हरे कृष्णा, हरे हरे, भालो अच्छेन। आप नहीं इनको कह रहे हैं। धन्यवाद इस्कान बांग्लादेश भक्त वृंद के। हरे कृष्णा।